गाइज, गर्मा गर्म आलू पैटीज तैयार है। बाहर से क्रिस्पी, अंदर से सॉफ्ट। बस एक बाइट लो और स्वाद सीधे दिल तक जाएगा। देखो ये गोल्डन क्रंच, ऊपर से चटनी के साथ पूरा मजा डबल। प्लेट में सजते ही लग रही है बिल्कुल कैफे स्टाइल आलू पैटीज। एक पैटीज खाने के बाद दूसरा खुद ब खुद हाथ में आ जाएगा। चाय के साथ ये कॉम्बिनेशन, बस वाह। कमेंट करके बताओ, आप इसे केचप के साथ खाओगे या हरी चटनी के साथ? फैमिली स्नैक टाइम हो या शाम की भूख, आलू पैटीज हमेशा परफेक्ट। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।